2024 के बेस्ट मैकेनिकल कीबोर्ड्स, फुल साइज, 10 कीलेस और मिनी कीबोर्ड्स। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम बात करेंगे 2024 के सबसे बढ़िया मैकेनिकल कीबोर्ड्स के बारे में। चाहे आप गेमर हो, कोडर हो या फिर किसी भी काम के लिए एक अच्छा टाइपिंग एक्सपीरियंस चाहते हो, इस वीडियो में आपको सब कुछ मिलेगा। तो देर किस बात की, वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कौन सा कीबोर्ड आपके लिए परफेक्ट है। लेट्स गो। सबसे पहले बात करते हैं एक ऐसे कीबोर्ड की जो आपके पैसे ज्यादा खर्च नहीं करवाएगा। एंट esports MK3400। ये कीबोर्ड उन लोगों के लिए एकदम सही है जो कम कीमत में मैकेनिकल कीबोर्ड की दुनिया में कदम रखना चाहते हैं। इसमें आउटेमो ब्लू स्विचेस हैं जो आपको एकदम कुरकुरा और टैक्टाइल फीडबैक देते हैं। मतलब हर बार की दबाने पर आपको एक अलग ही मजा आएगा। गेमिंग के लिए इसमें RGB बैकलाइटिंग के कई सारे मोड्स हैं। इसकी बनावट भी काफी मजबूत है जो इसे लंबे समय तक चलाने लायक बनाती है। इसके की कैप्स भी काफी ड्यूरेबल हैं जिन्हें आप आसानी से बदल सकते हैं, चाहे आप गेमिंग कर रहे हो या टाइपिंग। ये कीबोर्ड हर काम में बेहतरीन प्रदर्शन करता है। इसका USB केबल भी काफी मजबूत और लंबा है जिससे आपको कनेक्टिविटी में कोई परेशानी नहीं होगी। और हाँ, इसमें एडजस्टेबल फीट भी हैं जिससे आप इसे अपनी सुविधा के अनुसार सेट कर सकते हैं। इसे साफ करना भी बहुत आसान है जिससे आपका कीबोर्ड हमेशा नया जैसा दिखेगा। तो अगर आप एक बजट फ्रेंडली, ड्यूरेबल और वर्सेटाइल कीबोर्ड की तलाश में हैं, तो एंट esports MK3400 आपके लिए एक बेहतरीन विकल्प है। अब बात करते हैं एक ऐसे कीबोर्ड की जो खास तौर पर गेमर्स के लिए बना है। कॉस्मिक बाइट वैंथ। यह कीबोर्ड न केवल दिखने में शानदार है बल्कि इसकी परफॉर्मेंस भी लाजवाब है। इसमें आपको मिलते हैं तेज रेस्पॉन्स देने वाले आउटेम्यू रेड स्विचेस। ये स्विचेस गेमिंग के दौरान आपको एक बेहतरीन अनुभव प्रदान करते हैं। मतलब आप जैसे ही कोई की दबाएंगे, गेम में उसका असर तुरंत दिखेगा। यह आपको गेमिंग में एक एडवांटेज देता है, खासकर जब हर सेकंड मायने रखता है। एंटी घोस्टिंग फीचर्स भी हैं जिससे आपके कोई भी की प्रेस मिस नहीं होंगे। यह फीचर सुनिश्चित करता है कि आप एक साथ कई की प्रेस कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। इसकी कस्टमाइजेबल RGB लाइटिंग आपके गेमिंग सेटअप को एकदम अलग ही लेवल पर ले जाएगी। आप अपनी पसंद के अनुसार लाइटिंग को सेट कर सकते हैं जिससे आपका गेमिंग एरिया और भी आकर्षक लगेगा। कुल मिलाकर अगर आप एक गेमर हैं और एक ऐसे कीबोर्ड की तलाश में हैं जो आपके गेमिंग एक्सपीरियंस को और भी बेहतर बना सके, तो कॉस्मिक बाइट वैंथ आपके लिए एकदम सही चॉइस है। इसकी बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी और एडवांस्ड फीचर्स इसे एक परफेक्ट गेमिंग कीबोर्ड बनाते हैं। तो देर किस बात की, आज ही कॉस्मिक बाइट वैंथ को अपने गेमिंग सेटअप का हिस्सा बनाएं और गेमिंग का असली मजा लें। दोस्तों, अब बारी है एक ऐसे कीबोर्ड की जो आपके बजट में भी आ जाएगा और आपके टाइपिंग एक्सपीरियंस को भी बेहतर बनाएगा। पोर्ट्रॉनिक्स K2। ये कीबोर्ड खास तौर पर उन लोगों के लिए है जो एक सिंपल और आरामदायक टाइपिंग एक्सपीरियंस चाहते हैं। इस कीबोर्ड की खासियत है इसका फुल साइज लेआउट जो आपको सभी जरूरी कीज देता है। इसकी कीज काफी मजबूत हैं और आपको एक संतोषजनक टाइपिंग एक्सपीरियंस देती हैं। इसका सिंपल और एलिगेंट डिजाइन इसे किसी भी डेस्क के लिए परफेक्ट बनाता है। और सबसे अच्छी बात, ये काफी सस्ता है। इस कीबोर्ड के साथ आपको एक शानदार अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस भी मिलता है। इसमें बैकलाइटिंग भी है जो आपके टाइपिंग को और भी मजेदार बनाती है। इसे कनेक्ट करना भी बेहद आसान है, बस प्लग एंड प्ले। गेमिंग के लिए भी ये कीबोर्ड एक बेहतरीन विकल्प है। सीकी टेबा। इसकी कीज काफी रिस्पॉन्सिव हैं। इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफी मजबूत है जो इसे टिकाऊ बनाती है। इसे साफ करना भी बहुत आसान है जिससे ये लंबे समय तक नया जैसा बना रहता है। लंबे समय तक टाइपिंग करने पर भी ये कीबोर्ड आरामदायक रहता है। कुल मिलाकर पोर्ट्रॉनिक्स K2 एक सस्ता, टिकाऊ और आरामदायक कीबोर्ड है जो हर तरह के यूजर के लिए परफेक्ट है।
रेडगियर शैडो ब्लेड MK853। ये कीबोर्ड खासतौर पर उन लोगों के लिए है जो अपने गेमिंग सेटअप को एकदम अलग लेवल पर ले जाना चाहते हैं। इसमें कस्टमाइजेबल RGB लाइटिंग, मैकेनिकल ब्लू स्विचेस और डिटैचेबल रिस्ट रेस्ट है। कुल मिलाकर रेडगियर शैडो ब्लेड MK853 एक शानदार कीबोर्ड है। एंट eSports MK1000 ये एक TKL कीबोर्ड है, मतलब इसमें नंबर पैड नहीं होता है। इसका साइज छोटा है जो इसे आसानी से कहीं भी ले जाने लायक बनाता है। इसमें टैक्टाइल, ब्लू स्विचेस और RGB लाइटिंग है। कुल मिलाकर ये पोर्टेबल और परफॉर्मेंस वाला कीबोर्ड है। कॉस्मिक बाइट पेंडोरा ये TKL कीबोर्ड गेमिंग के लिए स्पेशली डिजाइन किया गया है। इसका मजबूत डिजाइन और आउटिमो ब्राउन स्विचेस इसे गेमिंग के लिए परफेक्ट बनाते हैं। कस्टमाइजेबल RGB बैकलाइटिंग आपके गेमिंग डेस्क को प्रो गेमर जैसा बना देगी। कॉस्मिक बाइट फायरफ्लाई ये TKL कीबोर्ड खास तौर पर उन लोगों के लिए है जो टाइपिंग और गेमिंग में तेजी पसंद करते हैं। इसमें फास्ट लाइनियर स्विचेस और RGB कस्टमाइजेशन है। कुल मिलाकर ये स्पीड और स्टाइल का परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। एंट eSports MK4500 Pro ये TKL कीबोर्ड पावरफुल और टिकाऊ है। इसमें तेज ब्लू स्विचेस, कॉम्पैक्ट बिल्ड और एंटी घोस्टिंग फीचर्स हैं। कुल मिलाकर ये परफॉर्मेंस और ड्यूरेबिलिटी का परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। कॉस्मिक बाइट आर्टेमिस ये एक 60% मैकेनिकल कीबोर्ड है जो पूरी तरह से पोर्टेबल है। इसमें रेड स्विचेस और सभी जरूरी कीज मिलती हैं। कुल मिलाकर ये पोर्टेबिलिटी और परफॉर्मेंस का परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। पोर्ट्रॉनिक्स हाइड्रा 10 ये एक अल्ट्रा कॉम्पैक्ट कीबोर्ड है। इसका छोटा और स्लीक डिजाइन इसे पोर्टेबल बनाता है। इसमें शानदार की रेस्पॉन्सिवनेस और आरामदायक टाइपिंग अनुभव मिलता है। कुल मिलाकर ये पोर्टेबिलिटी और परफॉर्मेंस का परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। रीड्रैगन K6-7 फिज ये एक मिनी कीबोर्ड है जो गेमिंग के लिए डिजाइन किया गया है। इसमें हॉट स्वेपेबल स्विचेस और फुल RGB कस्टमाइजेशन है। कुल मिलाकर ये गेमिंग और टाइपिंग दोनों के लिए परफेक्ट है। तो ये थे 2024 के बेस्ट मैकेनिकल कीबोर्ड्स। उम्मीद है कि इस वीडियो ने आपको अपने लिए परफेक्ट कीबोर्ड चुनने में मदद की होगी। आपको कौन सा कीबोर्ड पसंद आया, कमेंट्स में बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं।